बहरे ओकियानूस में लापता आबदोज की तलाश में पेशरफ्त। सर्च ऑपरेशन में शरीक कनाडा के तैयारे को टाइटैनिक डूबने के मुकाम पर आबदोज मौजूद होने के इशारे मिले हैं। बरतानवी अखबार का दावा है कि ज़ेर समंदर तलाश के आलात ने आवाज़ों का पता लगाया है। हर 30 मिनट बाद आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। ये बात अमरीकी होमलैंड सिक्योरिटी के साथ ईमेल तबादले में सामने आई। हुक्काम ने अब तक इसकी तस्दीक नहीं की। आबदोज में टाइटैनिक जहाज़ की बाक़ियात की सैर के लिए जाने वाले 5 अरकान में 2 पाकिस्तानी निजात मुसाफिर शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान भी शामिल हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ साबिक वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान इस्लामाबाद से गिरफ्तार। गुलाम सरवर खान के बेटे साबिक MNA मंसूर हयात खान और भतीजे साबिक MP अम्मार सिद्दीक भी गिरफ्तार। गुलाम सरवर 9 मई के वाक़यात में मतलूब थे। यूनान में गिरफ्तार कश्ती हादसे के 9 मुबैना मुल्ज़िमान पर इंसानी स्मगलिंग का इल्ज़ाम आयद कर दिया गया। रिमांड भी दे दिया गया। मिस्र से ताल्लुक़ रखने वाले मुल्ज़िमान पर कत्ल और जराइम पेशा तंजीम बनाने के इल्ज़ामात हैं। जुर्म अगर साबित हो जाता है तो उन्हें उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है। कश्ती हादसे में अमवात की तादाद 82 हो गई। सैकड़ों लापता, 104 को बचा लिया गया था। इत्तलात के मुताबिक कश्ती में 400 से 750 मुसाफिर सवार थे। मुल्क भर से अब तक 130 लापता अफराद की तस्दीक की जा चुकी। 92 मुतासरा फैमिलीज ने FIA से रब्ता कर लिया। पाकिस्तानी मईशत को बचाने के लिए वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ और चारों वज़राए आला का बड़ा फैसला। गैर मुल्की सरमायाकारी के रास्ते में रुकावटें दूर करने के लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के क़याम का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मईशत को तामीर और तरक्की की तरफ वापस ला रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज मुआशी बहाली के हुकूमती प्लान पर अमल दरामद की कोशिशों की भरपूर हिमायत करती है। तीन मुख्तलिफ ममालिक ने पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए 20 से 25 अरब डॉलर मुख्तस कर दिए। हकीकत में अब ये प्लान A और IMF प्लान B है। वजीर मुमलिकत डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने प्रोग्राम आज शाज़िब खानज़ादा के साथ में हुकूमती प्लान बता दिया। कहा जिस चीज़ को प्लान B कहा जा रहा था आज वो लोगों के सामने आ गया। इस तरीक़ाकार के पीछे सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और चीन जैसे दोस्त ममालिक की यकीन दहानियाँ हैं। इन ममालिक से बात तय कर ली गई है कि वो किन किन शोबों में सरमायाकारी करेंगे। और आज़ाद जम्मू कश्मीर के नए माली साल का बजट आज पेश किया जाएगा। हुकूमत ने बजट से चंद घंटे कबल वजीर खजाना की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वकार अहमद नूर रात गए वजीर खजाना तैनात।